इस तरीके से आप दूध की कीमत 4 गुना ले सकते हो। और अगर आपने मिलावट कर दी तो आपको पता ही नहीं कीमत क्या मिल जाएगी। लेकिन हम काम करते हैं प्योर चीज पर। दोस्तों ये निकल चुका अपना फाइनल प्रोडक्ट खोआ। अभी आपको वेट करके दिखाते हैं। ये देख सकते हो 5 किलो 800 ग्राम है, जिसमें से हम 1 किलो इसका काट रहे हैं तो 4 किलो 800 ग्राम है। ये था गाय का दूध, जो अगर डेयरी पे दोगे आप तो 35 रुपए मिलेगा। इसमें 18 किलो दूध था तो 630 रुपए का हो गया। साथ में हम अगर लकड़ी का लगाते हैं 150 रुपए, तो अगर 780 रुपए आपका टोटल आता है। और इसको आप सेल करोगे, अपना प्रोडक्ट है वो 4.5 किलो है, मार्केट रेट 450 जा रहा है, तो 2025 रुपए हो गए। खर्च की बात करते हैं तो मोटा मोटा अगर 800 रुपए अपना खर्च निकाल देते हैं 2025 में से, तो 1200 रुपए अपना अप्रोक्स बच रहे हैं एक प्रोडक्ट से। और सबसे मेन बात, इसकी शेल्फ लाइफ होगी लगभग 15 दिन। दूसरी बात, अगर आप इस खोए की मिठाई बनाओगे तो 150 से 200 रुपए और ज्यादा मिलेंगे आपको।